अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। शॉपिंग वर्ल्ड में डेली बेस पर आपको खूबसूरत आइडियाज़ शेयर किए जाते हैं। खूबसूरत अपडेट्स के मुताबिक आप अपने लिए खूबसूरत चीज़ें शॉपिंग के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही खूबसूरत किटन हील्स के डिज़ाइन लेकर आए हैं। इसमें आपको किटन हील्स, सैंडल्स और बैकलेस किटन हील्स, म्यूल्स और डिफरेंट डिज़ाइन नज़र आएंगे। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हैं बगैर स्किप के, तमाम ट्रेंडिंग अपडेट्स पहुंचती हैं आप तक बगैर मिसिंग के। आप यहां से देखकर अपने लिए खूबसूरत चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं शॉपिंग के लिए। अगर आप शॉपिंग नहीं यहां से सिलेक्ट करना चाहते और घर बैठे अगर ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहें तो amazon.com पे दराज ऐप पे आप इन्हें ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। मार्केट से परचेज़ करना चाहें तो ब्रांड आउटलेट से इजीली आप इन्हें परचेज़ भी कर सकते हैं। शॉपिंग वर्ल्ड में आपको पेंसिल हील, किटन हील, वेज हील और डिफरेंट डिज़ाइंस में स्पूल हील और पीप टो, पॉइंटेड टो, डिफरेंट डिज़ाइंस आपको नज़र आएंगे। इंशाल्लाह आपको पसंद भी आएंगे, तो अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हैं तमाम खूबसूरत अपडेट्स आप तक पहुंचती हैं। आज की इस वीडियो में आप किटन हील के खूबसूरत डिज़ाइंस देख रहे हैं, सैंडल्स में और म्यूल्स में। इंशाल्लाह आपको पसंद आ रहे होंगे। डिफरेंट कलर्स में भी आपको दिखाई दे रहे होंगे और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। ब्रांड आउटलेट से आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं। प्रीवियस वीडियोस में आप डिफरेंट डिज़ाइंस में फुटवेयर कलेक्शन, जिसमें पम्प्स, शूज़ और फैशन ज्वेलरी, फैशन ड्रेसेस के खूबसूरत आइडियाज़ शेयर किए गए। फैशन के हवाले से और भी खूबसूरत चीज़ें आपको मिलेंगी। शॉपिंग आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। शॉपिंग की चीज़ों को घर बैठे इन्हें ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। मार्केट से परचेज़ करना चाहें तो ब्रांड आउटलेट से amazon.com पे दराज ऐप पे आप इन्हें ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। हम अपनी वीडियोस को मज़ीद किस तरीके से बेहतर कर सकते हैं उससे रिलेटेड अपडेट्स आप ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हम अपनी वीडियोस को आपकी मर्ज़ी के मुताबिक तैयार कर सकें। फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर लें। दुआओं में बहुत याद रखिए। वीडियो को अंत तक देखने का शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अगर इनके अलावा किसी किस्म की फुटवेयर कलेक्शन या कोई आइडियाज़ चाहिए हो तो आप उससे रिलेटेड आइडियाज़ हमसे ले सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने का बहुत शुक्रिया। दुआओं में याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।